बुरी हाल है। कॉलेज है, उसकी दीवार का आता पता नहीं कहाँ गई। ये मारकंडा नेशनल कॉलेज है, शाहबाद का फेमस कॉलेज, जिसकी दीवार का आता पता ही नहीं रहा पानी में बहकर कहाँ गई। बाइक का देखिए टायर, ट्रक का हाल देखिए, ट्रक के बम्पर तक पानी पहुंचा हुआ है। ये अनाज मंडी में देखिए, अभी तक पानी ऐसे कैसे भरा हुआ है, निकलने का कहीं रास्ता नहीं है। लोग परेशान हो रहे हैं कि निकले तो कैसे निकले।